हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अखिलेश किचन। मैं हूं अखिलेश और आज हम बनाएंगे पीनट बटर। पीनट बटर बहुत ही हेल्दी डिश है और आप इसे बहुत सारे रेसिपीज में यूज़ कर सकते हैं। आप इसे ब्रेड में लगा के भी यूज़ कर सकते हैं और ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी डिश है। तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं पीनट बटर बनाने की रेसिपी। पीनट बटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम फल्ली दाना लिया है, 2 बड़े चम्मच मैंने चीनी लिया है, 1 छोटा चम्मच मैंने शहद लिया है। ये दोनों चीज़ ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम फल्ली दाना को रोस्ट करेंगे। तो चलते हैं रोस्ट करने के प्रोसेस की ओर। ये मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है, फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और इस पर मैंने ये पैन को चढ़ा दिया है। ये पैन को हम थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। ये पैन हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं ये फल्ली दाना को इसमें डाल दूँगा। अब हम इसको थोड़ा धीरे धीरे ऐसे चलाते रहेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको धीरे धीरे रोस्ट करेंगे। इसको लगातार हम चलाते रहेंगे क्योंकि थोड़ा भी जो फल्ली दाना है वो हमारा जलना नहीं चाहिए, नहीं तो इसका टेस्ट खराब हो जाएगा। तो इसीलिए लगातार हम इसको चलाते रहेंगे। ये हमारा फल्ली दाना सीख गया है। इसको हमको ज़्यादा नहीं सेकना है, जस्ट गोल्डन ब्राउन होने तक का ही सेकना है। तो ये सीख गया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर देता हूँ। अब हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और फिर इसका छिलका निकाल लेंगे। ये फल्ली दाना जो हमारा रोस्ट हो चुका था इसको मैंने ठंडा कर लिया है। अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे। उसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है, इस पर मैं इसको पलट दूँगा और फिर हम इसको कपड़े को फोल्ड करके इसका छिलका निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम इसका छिलका निकाल लेंगे इस कपड़े की सहायता से। ये मैंने फल्ली दाना के पूरे छिलकों को ऐसे निकाल लिया है। अब हम चलते हैं इसके पीसने के प्रोसेस की ओर। ये मैंने फल्ली दाना को मिक्सी के जार में ऐसे डाल लिया है। अब हम इसको पीसेंगे मिक्सी में। तो चलते हैं फिर इसको पीसते हैं। ये मैंने मिक्सी में थोड़ा सा क्रश किया इसको। अब मैं इसमें ये शक्कर को डाल देता हूँ। ये हनी को मैं अभी नहीं डाल रहा हूँ, आपको अगर पसंद है तो इसको भी डाल सकते हैं आप। मैं बस शक्कर से ही बना रहा हूँ इसको। तो हम इसको फिर से पीस लेंगे अच्छे से। ये मैंने 30 सेकंड और पीस लिया है। ये थोड़ा सा पाउडर जैसे हो गया, इसको एक बार चला लें और फिर इसको फिर से पीसेंगे। अब जब मैं इसको फिर से पीसूंगा तो इसमें से बटर जो है वो अपने आप निकलते जाएगा और ये थोड़ा सा गाढ़ा होते जाएगा। ये मैंने फिर से इसको 10 सेकंड के लिए पीसा है। आप देख सकते हैं इसमें बटर निकलना चालू हो गया, ये थोड़ा गीला हो गया है। देख, अब इसको फिर से पीसेंगे। ये मैंने 10 सेकंड और पीस लिया। आप देख सकते हैं ये बटर पूरा अच्छे से निकल गया है। ये इसको 10 सेकंड और पीस लेंगे, फिर फाइनली ये बन जाएगा। तो ये मैंने 10 सेकंड और पीस लिया है इसको। अब हम निकाल के इसको चेक करेंगे। तो ये देखिए पूरा फाइन पेस्ट बन गया है, हमारा बटर तैयार है। तो टोटल मैंने इसको 1 मिनट पीसा है। शुरू में मैंने 30 सेकंड पीसा था इसको, फिर 10-10 सेकंड करके मैंने 3 बार और पीसा है। तो टोटल मैंने 1 मिनट इसको पीसा है। अब हम इसको ये एयर टाइट कंटेनर में निकाल लेंगे। तो ये मैंने पूरे पीनट बटर को निकाल लिया है एयर टाइट कंटेनर में। अब इसको हम बंद कर लेंगे। अब हम इसको फ्रीज में रख के 1 से 2 महीने तक आराम से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी मेरा पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें।